दीजिए टेक्निकल इंजीनियर चैनल को, प्रेस कर दीजिए बेल के आइकन को ताकि आपको न्यू अपडेट्स। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू टेक्निकल इंजीनियर चैनल। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीएफएल बल्ब को रिपेयर करने का तरीकाकार सीखेंगे। एनर्जी सेवर को रिपेयर करने का तरीकाकार सीखेंगे। तो दोस्तों, मैं पहले से भी जो है दो से तीन जो वीडियो है वो शूट कर चुका हूँ, बना चुका हूँ इसी पे सीएफएल बल्ब को रिपेयर करने पे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में भी हम सीएफएल बल्ब के बारे में फुल डिटेल के साथ सीखेंगे। यानी कि मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से इसकी जो है शेल को टेस्ट कर सकते हैं, इस यानी कि शीशे को, और किस तरह से पीसीबी को टेस्ट कर सकते हैं, और इसके जो है शीशे को किस तरह से आपस में चेंज कर सकते हैं। ठीक है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी गुजारिश है आपसे कि अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और साथ में बेल आइकन के बटन पर भी क्लिक करें ताकि आपको हमारी आने वाली न्यू वीडियोस की अपडेट जल्द से जल्द मिल सके। तो दोस्तों, आज की वीडियो जो हमारी बहुत ही जो है अच्छी होने वाली है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें अगर आपको पसंद आए तो। फिर अगर आपको नहीं हमारी वीडियो पसंद आती तो इसे अभी डिसलाइक कर दें। ठीक है। तो दोस्तों, पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ, मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ इस टॉपिक पे। तो दोस्तों, ये भी वीडियो इसी पर है। तो जो इस वीडियो से कुछ सीखना चाहता है तो वो जो है वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखे। अगर किसी ने नहीं कुछ सीखना तो इस वीडियो को यहीं पर ही छोड़ कर जा सकता है। तो दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये सभी जो हमारे पास जो है जो शेल पड़े हुए हैं ये सभी नए नए पड़े हुए हैं। ठीक है, यानी कि न्यू है। तो और जो है हमारे पास ये वाले जो है सीएफएल बल्ब पड़े हुए हैं ये सभी जो है वो हमारे पास ख़राब हैं। तो दोस्तों, इनको आज हम टेस्ट करेंगे और आपको बताएंगे कि आप किस तरह से जो है इनको घर पर खुद से रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, जो न्यू शेल्स है इनको मैं साइड पे कर लेता हूँ और जो हमारे पास ख़राब है उनको सामने ले आते हैं और उनको टेस्ट करते हैं कि है कि उनमें क्या मसला है। सभी को टेस्ट करेंगे आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हम जब एनर्जी सेवर को रिपेयर करते हैं तो हमने जो है इसके जो है वाट्स चेक करने होते हैं कि आगे जो हमारा सीएफएल बल्ब है यानी कि एनर्जी सेवर है ये कितने वाट का है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 25 वाट का है। ठीक है। इस तरह से हमारे पास बाकी भी एनर्जी सेवर है, इसके ऊपर भी 25 वाट लिखा हुआ है। ठीक है। और ये वाला चूड़ी वाला है और बाकी जो है ये वाला 2 पिन वाले हैं। ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके ऊपर भी 25 वाट लिखा हुआ है, यहाँ पर आप देख भी सकते हैं। ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों हम इन सभी को दोनों को चेक करेंगे आगे इनमें मसला क्या है और हम इनको किस तरह से रिपेयर करेंगे। तो देखेंगे मसला। तो यहाँ पर आप इस शेल को देख सकते हैं कि इसका जो है यहाँ पर शेल टूटा हुआ है। ठीक है, यानी कि इसका शीशा टूटा हुआ है। तो हम इसको भी देखेंगे। तो सबसे पहले आपको जो है एक जो है कटर, वायर कटर या कोई भी मसलन के जो भी आपके पास ब्लेड टाइप या जो होता है वायर स्ट्रिपर वो आप यूज़ कर सकते हैं। यानी कि कोई भी आप ब्लेड वगैरह यूज़ कर सकते हैं आप इनको खोलने के लिए। चाहे तो आप टेस्टर भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर जो जैसा कि मेरे पास। तो आज की इस वीडियो में आपको मैं दोनों से बताऊंगा कि आप दोनों से किस तरह से, दोनों चीज़ों से किस तरह से जो है एनर्जी सेवर को खोल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। तो आपने सिर्फ दोस्तों सिंपली करना क्या है कि आपने यहाँ पर जो है यहाँ पर जो कट नज़र आ रहा है आपको, ठीक है, यहाँ पर किसी भी कट के कहीं पे भी रखना है और थोड़ा सा इसे जो है ऊपर से पकड़ के और थोड़ा सा जो है इसके अंदर धकेलना है। तो यहाँ पर मैं इसे ऐसे ही करूँगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ध्यान से करना है कहीं आपके हाथ पे ना लग जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टेस्टर के साथ जो है इसको ओपन करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं इसको ओपन करने की कोशिश करता हूँ तो इसके साथ काफ़ी मुश्किल हो जाता है। ठीक है। तो अगर आप इस कटर को यानी कि इस प्लेट को यूज़ करेंगे तो आप इसके मदद से आप आसानी से खोल सकते हैं इसको। तो सिंपली आपने करना क्या है, यहाँ पर कट में जो है आपने इसको ऐसे रखना है और इसे थोड़ा सा धकेलना है। तो ये देखें ये इसके अंदर जो है आसानी से चला जाता है। और जो टेस्टर है इसका यहाँ पर आप देख सकते हैं नाब थोड़ी सी बड़ी है यानी कि मोटी है, जिसकी वजह से इसके अंदर नहीं जाता। हमने सिंपली इसको यहाँ से थोड़ा सा बाहर को धकेलना है तो आप देखेंगे कि जो हमारा ये बाहर आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है। और इसी तरह से थोड़ा सा आगे करके वहाँ से भी आप इसको थोड़ा सा बाहर निकालेंगे तो ये बाहर आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि, ठीक है, ये देख सकते हैं कि आसानी के साथ जो है आपका जो सेल जो ओपन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आसानी के साथ जो है ये ओपन हो चुका है। ठीक है। और ये है टेस्टर के साथ इसे ओपन करना ज़रा काफ़ी मुश्किल होता है। ठीक है। तो अब हम इसको जो है
चेक करेंगे। तो हमने इसको खोल लिया है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो शेल है वो भी कुछ हमें ठीक नहीं लग रहा है, यहाँ पर आप देख भी सकते हैं। तो लेकिन फिर भी हम इसको चेक करेंगे, टेस्ट करेंगे क्या है कि इसमें मसला क्या है। तो उसके लिए आपको सीरीज टेस्ट लैंप जो है उसको ऑन करना है पीछे से। तो मैं इसे पीछे से ऑन कर देता हूँ। और उसके बाद आपने यहाँ पर चेक करना है कि आपके पीछे सप्लाई आ रही है, तो यहाँ पर आ रही है सप्लाई। तो आपने सिंपली इसके दोनों पॉइंट्स पे इसे कनेक्ट करना है और देखना है क्या चलता है कि नहीं चलता। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा जो है रोशन नहीं हो रहा। तो यहाँ पर लगाता हूँ तो रोशन हो रहा है, जैसे इसके पॉइंट पे लगा रहा हूँ तो जो ये शेल हमारा रोशन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसे मैं बस यहाँ से बंद कर देता हूँ पीछे से, ठीक है। और इसको मैं साइड पे रख देता हूँ। इसी तरह से आपने जो है दूसरा शेल लेना है, ठीक है। इसको भी इसी तरह से ओपन करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसके जहाँ पर कट में इसे रखूँगा और इसे ओपन करूँगा। तो आप जो है ब्लेड के साथ आसानी से ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ से आपने इसके अंदर थोड़ा सा धकेलना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ से आपने इसको ऊपर को कर देना है, ठीक है, जैसा कि मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सिर्फ थोड़ा सा आपने इसके अंदर करना है और थोड़ा सा ऊपर कर देना है, ये देखिए जो है आप हमारा ओपन हो। तो इसी तरह से आपने सभी जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए हमारा ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर हमें इसका मसले का तो पता है कि हमारा जो ये शेल है वो कम्प्लीटली ख़राब है, ठीक है। तो इसको वैसे फिर भी हम इसको भी चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं पीछे से सप्लाई को ऑन करता हूँ। ये मैंने सप्लाई को ऑन कर दिया है, यहाँ पर से पहले चेक कर लें। तो ये हमारा ओके है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये तो हमें पहले भी पता है कि इसका जो शेल है वो ख़राब है। इस तरह से हम तीसरे को पहले चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये देखें, ये रोशन हुआ था फिर बंद हो गया, ये देख सकते हैं, ये देखें, ठीक है। तो इसका हम देखेंगे कि इसमें मसला क्या है, ठीक है। तो हम चलते हैं, अब इन तीनों को ओपन कर लेंगे, ठीक है। तो मैं पीछे से बंद कर देता हूँ। तो इसको भी हम इसी तरह से ओपन करेंगे। तो यहाँ पर इसके किसी भी एक कट में यहाँ पर रख के इसे बाहर को धकेलें तो ये बाहर को आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ले बाहर को आ गया ये, ठीक है। और उसके बाद हम पहले इसी को रिपेयर करेंगे क्या है कि इसमें मसला क्या है। तो उसके लिए आपको करना क्या है कि सिंपली आपने जो ये वायर्स हैं इनको आपने जो है उतार लेना है, ठीक है। इसको शेल को आपने इससे उतार देना है। तो इसे मैं जल्दी जल्दी से उतार देता हूँ आपके सामने, इसे उतार देता हूँ। आप देख सकते हैं जो मैं इसको जो है हमारे बल्ब को भी सामने ले आया हूँ। तो आपने इसे यहाँ पर इस तरह सिंपली इसके साथ लगाना है। तो इसे मैं यहाँ पर लगाता हूँ, यहाँ पर देखिए मैं लगाता हूँ तो हमारा जो बल्ब है वो हल्का सा रोशन हो रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब है जो हमारी पीसीबी है वो बिल्कुल ठीक है, ठीक है। इसे मैं यहाँ पर लगाता हूँ तो ये देखिए फुल रोशन हो रहा है। तो यहाँ पर लगाता हूँ तो हल्का सा रोशन होता है। तो इसका मतलब कि हमारी जो पीसीबी है वो ठीक है, ठीक है, ये देख सकते हैं। तो हमारी पीसीबी ओके है, इसकी तो पीसीबी ओके है। इसके बाद हम जो है दूसरे की चेक करेंगे। तो इसका भी हम टेस्ट कर लेते हैं इसको क्या मसला है। तो इसकी भी मैं जो है इनको आप पिन जो इन वायर्स को ओपन कर लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसकी जो पीसीबी है इसको निकाल लिया है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सिंपली मैंने जो इसकी पीसीबी है इसको मैंने बाहर निकाल लिया है। तो सिंपली आपने इसके भी जो पिन हैं इनको आपस में शॉर्ट करना है। तो इनको भी मैं यहाँ पर आपस में शॉर्ट कर देता हूँ आपके सामने, ठीक है। तो यहाँ पर इनको शॉर्ट करके आपने इनको भी टेस्ट करना है कि इसका जो पीसीबी है वो ठीक है कि नहीं ठीक है। तो हम इसको पहले टेस्ट करेंगे और उसके बाद हम जो है इसके शेल को भी टेस्ट करेंगे क्या है कि शेल में तो नहीं मसला। तो इसी तरह से इसके मैं दूसरे टर्मिनल से भी निकाल के इसके टर्मिनल पे लगा देता हूँ।
दोस्तों अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ठीक है। तो इससे जो हमारा अंदर कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से मैं आपके लिए और इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस लाते रहेंगे। तो यहाँ से मैं फिर इसको ऑन करता हूँ और इसको सामने करके यहाँ से सप्लाई को ऑन करें और उसके बाद इसको मैं फिर से यहाँ पर कनेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पर देखें कि हमारा जो बल्ब है वो रोशन हो रहा है, ठीक अच्छी तरह से रोशन हो रहा है, यानी कि वो हाफ रोशन हो रहा है, यानी कि इसकी भी जो पीसीबी है वो ठीक है, ठीक है। तो इसको अब हम यहाँ से टेस्ट करेंगे कि इसमें क्या मसला है, ठीक है, यानी कि इसके शेल में मसला है या कहीं और मसला है। तो इसके शेल को भी यहाँ पर हम टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखें, यहाँ पर लगाता हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे इसका जो एक साइड है वो बिल्कुल ही जो है नहीं चल रही, ठीक है। यहाँ पर आप देखें, इस तरह से दूसरी को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये वाली जो साइड है वो वर्क कर रही है, यानी कि ठीक है। तो ये एक साइड नहीं वर्क कर रही, ठीक है। तो इसका हल होता है कि आपने चाहे तो इन दोनों को जो इन दोनों एक साइड की जो दोनों पिन है पीसीबी के उनको आपस में शॉर्ट कर दें और इस बल्ब को इस शेल को वहाँ पर लगा लें, तो जो है आपका बल्ब काम करेगा। लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं है, ये जल्दी से जो है बंद हो जाएगा, आपकी जो पीसीबी है इसको भी ख़राब कर देगा, ठीक है। तो इस तरह से हमने दोनों को टेस्ट कर लिया है, ठीक है। तो इसी तरह से हम तीसरे को भी टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैं इनको साइड पर कर देता हूँ दोनों को। तो इसी तरह से तीसरी पीसीबी को भी टेस्ट कर लेते हैं कि तीसरे शेल को भी उसकी पीसीबी ठीक है कि नहीं ठीक है। तो इसको मैं सामने ले आता हूँ और इसी तरह से इसकी जो हमें पता है कि इसका शेल जो टूटा हुआ है, तो हम इसकी जो है सिंपली इसका जो है यहाँ से वायर उतारेंगे और फिर पीसीबी को टेस्ट करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो मैंने शेल को उतार दिया है, तो हमें पता है कि वो टूटा हुआ है। तो हमने सिर्फ सिंपली इसकी जो इसके पीसीबी को चेक करना है, ठीक है। तो हमने शेल को उतार दिया, तो इसकी भी पीसीबी को हम टेस्ट कर लेते हैं। तो हम दोनों टर्मिनल्स को आपस में शॉर्ट कर देते हैं, ठीक है। इसी तरह से दूसरी साइड के भी टर्मिनल्स को हम आपस में शॉर्ट कर देते हैं, ठीक है। तो मुझे लगता है कि इसके साथ अच्छी तरह से शॉर्ट नहीं होगा, तो चलें फिर भी ट्राई कर लेते हैं क्या है कि ये वर्क करता है कि नहीं करता। तो इसे मैंने यहाँ पर लगा दिया है, ठीक है। उसके बाद पीछे से हम सप्लाई को ऑन करेंगे। सप्लाई ऑन करने के बाद हम यहाँ पे इसे टेस्ट कर लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर लगाते हैं। तो यहाँ पर देखें कि कुछ भी नहीं शो हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस वायर कटर के साथ इसको आपस में शॉर्ट करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको शॉर्ट करता हूँ, तो अभी भी नहीं वर्क कर रहा है। तो इसको मैं पहले देख लेता हूँ कि यहाँ पर इसके टर्मिनल्स आपस में शॉर्ट है अभी ये नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे टर्मिनल शॉर्ट नहीं थे, इनको मैं अच्छी तरह से आपस में शॉर्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो आप चाहे तो आप यहाँ पे कोई वायर का टुकड़ा लेकर भी इसके ज़रिए भी आप इसको शॉर्ट कर सकते हैं आपस में। तो मैं इसको आपस में इसी तरह से शॉर्ट कर देता हूँ जी। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक साइड पे प्लाई और एक साइड पे जो है नोज प्लास के साथ इनके टर्मिनल्स को आपस में शॉर्ट कर दिया है। तो अब यहाँ पर हम इसको टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे यहाँ पर लगाता हूँ तो ये कुछ भी नहीं रोशन कर रहा है। तो यहाँ पर जैसे लगाता हूँ तो ये देखें स्पार्किंग शो करता है, और जैसे इस तरफ लगाता हूँ तो ये देखें कि हमारा जो है यहाँ पर रोशन हो रहा है, यानी कि ये हमारी जो पीसीबी है ये बिल्कुल ख़राब है, ठीक है। ये देख सकते हैं कि हमारी जो पीसीबी है बिल्कुल ख़राब है, हमारा जो बल्ब है वो रोशन ही नहीं हो रहा है, ठीक है। तो सिंपली इसकी पीसीबी ख़राब है, आप इसकी पीसीबी को रिप्लेस कर सकते हैं। तो इसको हम साइड पे कर देते हैं और बाकी दोनों को जो है हम रिपेयर करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इस पीछे से इसको सप्लाई को बंद करता हूँ और इसको साइड पे कर देता हूँ और सिंपली हम इन दोनों को जो है यहाँ पर रिपेयर करेंगे, ठीक है। इसको भी साइड पे कर देता हूँ। तो यहाँ पर सिंपली आप देखेंगे हम इन दोनों को जो है यहाँ पर रिप्लेसमेंट करेंगे, इन दोनों की, ठीक है। तो उसके लिए सिंपली आपको करना है कि दोस्तों आपने एक शेल ले लेना है, ठीक है। जितने वाट का ये है उतने वाट के लेना है। तो ये दोनों हमारे पास 25 वाट के, तो यहाँ पर मैं इनको जो है 25 वाट के साथ ही रिप्लेस करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास 25 वाट के जो दोनों शेल्स मौजूद हैं, ठीक है। तो वो दूसरे रिंग वाले थे, ये दूसरे हैं। तो अब मैं इसके साथ इनको रिप्लेस करूँगा। तो आपको करना क्या है कि आप किस तरह से जो है इनकी शेल को फिटिंग कर सकते हैं, तो वो मैं आपको बता देता हूँ कि आपने किस तरह से इनकी फ़िटिंग करनी है। तो मैं आपको ये बताऊंगा कि आप किस तरह से इनको फिट कर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपको एक मीठा सोडा, ठीक है, ये चाहिए होगा मीठा सोडा। तो ये आपको किसी भी किराने की दुकान से मिल सकता है, ठीक है। तो और उसके साथ आपको एक एल्फ़ी चाहिए होगी, ठीक है। तो आपने इनको किस तरह से फिटिंग करनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपने सिंपली इनको सेट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर आपने इनको सेट कर लेना है, ठीक है।
तो यहाँ पर ये देखिए मैंने इनको सेट कर दिया है। आपने जहाँ पर इनको एडजस्ट करना है आप वहाँ पर इनको एडजस्ट करें, ठीक है। उसके बाद आप एल्फी लें, तो यहाँ पर ये देखिए मैंने एल्फी ले लिया है। तो आपने सिंपली इनको यहाँ पर एल्फी लगानी है, ठीक है। यहाँ पर आपने थोड़ी सी एल्फी लगा के इसको यहाँ पर लगाना है, ठीक है। तो आपने ऊपर से थोड़ी सी फूंक मार देनी है ताकि ये जल्दी सूख जाए। तो उसके बाद यहाँ पर ये थोड़ा सा अटक जाएगा। उसके बाद आपको जो है मीठा सोडा थोड़ा सा निकालना है और जो है आपके इसके ढक्कन पे डालना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसके ढक्कन पे ही डालूँगा। तो ये यहाँ पर मैं इसको डालता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको डाल दिया है, ठीक है। उसके बाद सिंपली आपको करना क्या है कि जो किसी की चीज़ के भी साथ जो है थोड़ा सा इसको यहाँ से लेना है और आपने यहाँ पर जहाँ पर एल्फी लगाई है वहाँ पर लगा देना है, ठीक है। हल्का सा थोड़ा सा लगाना है पहले ताकि ये अपनी पकड़ कर ले, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसको थोड़ा सा हल्का सा लगा दिया है ताकि ये अच्छी तरह से पहले पकड़ कर ले, ठीक है। फिर हम इसको जो अच्छी तरह से लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसने शेल को पकड़ लिया है अच्छी तरह से, ठीक है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं। उसके बाद आपको करना क्या है कि आपने जहाँ जहाँ पर भी इसको पक्का करना है वहाँ पर आप इसको जो है यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा जो है सोडा डाल दें, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने इस साइड पे भी डाल देता हूँ, ठीक है। और इसी तरह से इस साइड पे भी डाल देता हूँ, ठीक है। और मसल के सभी साइडों पे जो है मैं डाल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है। उसके बाद आपने सिंपली करना क्या है कि सिंपली आपने एल्फी लेनी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने एल्फी लेनी है और एल्फी को वहाँ वहाँ पर डाल देना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने हल्की सी डाल दी, इसी तरह से यहाँ पर हल्की सी डाल दी, इसी तरह से यहाँ पर भी डाल दी, यहाँ पर भी डाल दी और यहाँ पर भी डाल दी और यहाँ पर भी डाल दी, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सभी जगह पे जो एल्फी को डाल दिया है, ठीक है। उसके बाद आप थोड़ी देर इसको रैप पड़ा रहने दें ताकि ये जल्दी से सूख जाए। तो यहाँ पर ये सूख जाएगा, जल्दी से खुश्क हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर बाकी जो सोडा बच जाए उसको यहाँ पर आप बाहर फेंक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा शैला अच्छी तरह से लग चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से हम दूसरे को भी लगा लेते हैं। इसको मैं साइड पे रख देता हूँ। आपने इसी तरह से जो दूसरे सेल को भी लगाना है तो आपने ख्याल करना है कि इसको सीधा रखें, ठीक है, ताकि अच्छा लगे प्यारा लगे। तो आपने इसको सीधा रखना है। तो यहाँ पर मैं इसको भी सीधा कर लेता हूँ। तो यहाँ पर ये सीधा हो चुका है, तकरीबन ये अपनी फिटिंग में सीधा है। तो इसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा सोडा लगा लेते हैं ताकि ये जल्दी पकड़ कर ले। तो यहाँ इस साइड पे मैंने लगा दिया है, ठीक है। उसके बाद आपने करना क्या है कि आपको पता है कि आपने एल्फी लेनी है और यहाँ पर डाल देनी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसको डाल दिया है, ठीक है। तो ये यहाँ पर अच्छी तरह से लग जाएगा। तो यहाँ पर ये देखें कि ये यहाँ पर इसने बहुत जल्दी से जो है इसकी पकड़ कर ली है, ठीक है। इसी तरह से हमने जो है सभी साइडों पे जो है सोडा डाल देना है। तो यहाँ पर मैं इधर वाली साइड पे भी डालता हूँ, इसी तरह से इस साइड पे भी डाल देता हूँ, ठीक है। और इसी तरह से इस साइड पे भी डाल देता हूँ, इस साइड पे भी और इधर वाली साइड पे भी, ताकि मजबूती के साथ ये पकड़ कर ले, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दोनों साइडों पे जो है सोडे को डाल दिया है। उसके बाद सिंपली आपको करना है कि आपको पता है कि आपने इसके ऊपर जो है एल्फी डालनी है। तो एल्फी डालने का आपको पता है कि आपने हल्की हल्की सी डाल देनी है। तो इधर वाली साइड पे भी डाल दें, इधर भी डाल दें, इधर भी डाल दें, ठीक है। और सभी साइडों पे आपने एल्फी जो है वो डाल देनी है, ठीक है। तो यहाँ पर भी डाल दें, यहाँ पर भी डाल दें, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने डाल दी है अच्छी तरह से, ठीक है। तो उसके बाद एल्फी को साइड पे कर दें और इसको जो है इसके ऊपर ही झाड़ दें, ठीक है। ताकि ये यहाँ पर देखें ये कितना अच्छा सा अच्छी तरह से जो है जुड़ गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि ये अच्छी तरह से लग गया है, ठीक है। तो इसको भी साइड पे रख देते हैं, ठीक है। और अब मैं इसको टेबल को साफ़ कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने टेबल को साफ़ कर लिया है। उसके बाद आपको करना क्या है कि जब आपने इस शेल को पकड़ना है, ठीक है। उसके बाद आपने जो है इसकी वायर्स को इसके साथ अच्छी तरह से जो है बेंड कर देना है, ठीक है। तो आपने इनको एडजस्ट बड़े हिसाब से करना है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि आपने इसको एडजस्ट किस तरह से करना है। तो आप इन वायर्स को जो है लहदा कर लें। तो इनको मैं सेपरेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर इस साइड को दोनों को सेपरेट कर लें। उसके बाद आपने यहाँ पर
इस तरह से इसके अंदर रख देना है। ठीक है, इधर वाली साइड पे भी और इधर वाली साइड को भी। ठीक है, आपने इनको जो है इकट्ठा नहीं होने देना। ठीक है, इकट्ठा होगा तो मसला बनेगा, तो आपने दोनों को वायर्स को जो है इकट्ठा नहीं होने देना। ठीक है, तो सिंपली आपने करना क्या है कि मैंने आपको जैसा कि बताया है कि आपने इनको अच्छी तरह से इसके अंदर जो है फिटिंग में लाना है। ठीक है, तो यहाँ पर इसे यहाँ पर और इसे यहाँ पर। ठीक है, तो यहाँ पर ये देखिए इसके अंदर हो गया है। तो अब इसके बाद आपको करना क्या है कि आपने इसके अंदर जो है इसको बैंड करना है। ठीक है, इसकी बैंडिंग करनी है, तो इसे यहाँ पर सिंपली बैंड कर देता हूँ मैं अच्छी तरह से, और फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इसको यहाँ पर अच्छी तरह से बैंड कर दिया है। ठीक है, यहाँ पर मैंने वायर्स को जो है यहाँ पर लगा दिया। उसके बाद हम इसको टेस्ट कर लेते हैं। तो उसके लिए हम पीछे से सप्लाई को ऑन करेंगे। ठीक है, सप्लाई ऑन कर दी, उसके बाद यहाँ पर टेस्ट करेंगे कि आगे चलता है कि नहीं चलता। तो यहाँ पर मैं लगाता हूँ, तो ये देखिए हमारा जो बल्ब है वो रोशन हो रहा है। ठीक है, तो उसके बाद हमने इसको जो है जस्ट फिटिंग कर देनी है इसकी। तो वो फिटिंग कैसे करनी है, आपने यहाँ जस्ट यहाँ पर रखना है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके अंदर जो है वो कट बना होगा है यहाँ पे किसी साइड पे, और इसके ऊपर भी कट बना हुआ है यहाँ पर आप देखें, और इसके अंदर भी यहाँ पर कट बना हुआ है। तो सिंपली आपने इसको इस कट के सामने रखते हुए आपने इसको ऊपर से प्रेस करना है। ठीक है, तो यहाँ पर ऊपर से मैं इसे प्रेस करता हूँ, तो ये देखें अपनी फिटिंग में बैठ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से जस्ट वैसे ही ऊपर से प्रेस करूँगा, तो ये देखें कि अपनी फिटिंग में जो है अच्छी तरह से बैठ चुका है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा जो है बल्ब अच्छी तरह से अपनी फिटिंग में पूरी तरह बैठ चुका है। तो अब इसके बाद फिटिंग करने के बाद फिर से हम टेस्ट कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पर लगाता हूँ, तो यहाँ पर आप देखेंगे जो रोशन हो रहा है, तो यानी कि हमारा जो ये सीएफएल जो है हमारा रिपेयर हो चुका है। तो इसको मैं साइड पर रख देता हूँ। तो इसी तरह से हम इसको जो है फिटिंग करेंगे इसकी भी। ठीक है, तो इसकी फिटिंग भी वैसे करेंगे जैसे उसकी की थी। तो इसको सिंपली आपने करना क्या है कि इसकी वायर्स को भी लहदा कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं इसकी वायर्स को लहदा कर लेता हूँ। तो ये देखिए हमारी वायर्स जो है सेपरेट हो चुकी हैं। तो उसके बाद आपने करना क्या है कि पीसीबी को पकड़ना है और इसको यहाँ पर लगाना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखें इसके कट बने हुए हैं, इसमें आसानी होगी, इसमें कोई मसला नहीं होगा। ठीक है, तो आपने यहाँ पर इसको इसके कट में रखना है और इसको इसके कट में रखना है, और यहाँ पर इसको लगाना है। ठीक है, एक साइड कवर करके फिर दूसरी साइड भी इसी तरह से कवर करनी है। तो यहाँ पर मैं इसकी साइड्स को लगा लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से लगाया है। जी तो दोस्तों जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर इसके जो है फिटिंग कर ली है। ठीक है, बहुत मुश्किल से किया है, क्योंकि ये इसके अंदर जो है बहुत मुश्किल से फिट आता है। ठीक है, क्योंकि फिटिंग तो अच्छी हो जाती है, लेकिन जो यहाँ पर इसके जहाँ पर जो मेन वायर इसकी लगी हुई है उन्होंने गलत सी लगाई हुई है। ठीक है, जिसकी वजह से इसमें फिटिंग करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो मैंने इसकी कर ली है। यहाँ पर जिसके यहाँ पर इसकी जो सेल्स की दो वायर इधर वाली साइड पे मैंने कनेक्ट कर दी हैं, और इधर वाले इधर पे कनेक्ट कर दिया। और उसके बाद हम इसको यहाँ पर टेस्ट कर लें। तो टेस्ट करने के लिए सिंपली यहाँ पर हम पीछे सप्लाई को ऑन करेंगे, और यहाँ पर मैं इसको लगाऊंगा और इसको सीधा करके यहाँ पर इसके साथ कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर आप देखें ये हमारा जो है बल्ब अच्छी तरह से रोशन हो रहा है। ठीक है, इस तरह से हम इसको फिर से टेस्ट करते हैं। आगे देखें ये भी जो है रोशन हो रहा है, यानी कि हमारे दोनों जो है सीएफएल रिपेयर हो चुके हैं। इस तरह से इसकी भी हम फिटिंग करेंगे। इसमें हम पहले फाइंड करेंगे कट, जिसकी वजह से ये आसानी से जो है फिटिंग हो जाएगी। यहाँ पर आप देखें ये इधर वाली साइड पे यहाँ पर कट है, तो इसके ऊपर भी यहाँ पर कट है। तो इन दोनों कट्स को जो है आमने सामने रख के इसके अंदर जो है हम इसको फिटिंग कर देंगे इसकी। ठीक है, तो सिंपली यहाँ पर मैं इसको यहाँ पर करके ऐसे ऊपर से प्रेस करूँगा थोड़ा सा हल्का सा, तो ये ऑटोमेटिकली इसके अंदर जो है फिटिंग में आ जाएगा। ये देखें सिंपल अच्छी तरह से जो हमारे दोनों शेल्स हैं फिटिंग में आ चुके हैं, और जो है हमारे दोनों शेल्स हैं ओके है इस टाइम। ये देखें, ठीक है, इधर वाला शेल भी देखें ये भी ओके है। ठीक है, ये देखें, ठीक है, दोनों शेल हमारे ओके हैं, रिपेयर्ड है। तो और जो ये हमारे पास शेल्स हैं ये हमारे पास ख़राब पड़े हुए हैं, ख़राब है, और ये हमारे पास पीसीबी भी ख़राब है। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से जो है पीसीबी को रिप्लेस कर सकते हैं। ठीक है, तो इसी पीसीबी को मैं रिप्लेस करने का तरीका आपको बताऊंगा। तो उम्मीद है कि आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी इससे मुस्तफ़ीद हो सके। तो दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।